Hello friends, welcome back to another video of Neurotech. So today we are unboxing Excite Pro keyboard that I ordered from Amazon, which was under offer. So मैंने इसे परचेज किया और सोचा क्यों ना इस पर एक रिव्यू वीडियो बना दूं और साथ ही आपको अनबॉक्स करके दिखा दूं। Excite Pro कीबोर्ड की खास बात यह है कि इसमें आपको एक्स्ट्रा मल्टीमीडिया कंट्रोल बटन देखने को मिलते हैं। ये कीबोर्ड काफ़ी अच्छी प्रो लुक देता है। इसमें आपको 2 कलर कॉम्बिनेशन मिल जाता है, ऑरेंज एंड ब्लैक, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। चलिए इसकी बैक साइड पे दिखा देता हूँ। इसका जो टोटल प्राइस था MRP वो था 559, लेकिन अमेज़ॉन की ग्रेट इंडियन सेल से मैंने इसे 369 में ख़रीदा और डिलीवरी चार्जेस लगाकर आलमोस्ट मुझे 400 में ये पूरा कीबोर्ड मिला। इट सपोर्ट विंडोज़ 10, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ 8, 7, XP, 2000, NT, विस्टा, मैक एंड लिनक्स। तो मैंने जब इस पार्सल को रिसीव किया तो इसका जो कवर है ऊपर से पहले से फटा हुआ था। आई थिंक डिलीवरी बॉय से फट गया होगा, लेकिन अंदर जो प्रोडक्ट था वो बिल्कुल ठीक था। तो चलिए जल्दी से इसे ओपन कर लेते हैं और निकालते हैं अपने कीबोर्ड को। तो इस कीबोर्ड को बबल रैप में कवर किया हुआ है। चलिए जल्दी से इसे अनकवर करते हैं और मैं आपको इस कीबोर्ड का फर्स्ट लुक दिखा देता हूँ। This keyboard has 104 keys with 10 additional multimedia keys. The multimedia keys are made up of rubber and the rest of the keys are made up of plastic. So I am providing the link of this product in description box. Must check this out. तो अगर बात करूँ बिल्ड इन क्वालिटी की तो काफ़ी अच्छी इसकी प्लास्टिक है, काफ़ी हार्ड है, देखने में पता चलता है। बाकी टाइपिंग एक्सपीरियंस तो आपको इसे यूज़ करके ही पता चलेगा। इसलिए अगर आपने सोचा है कि कोई कीबोर्ड लेना है तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कर लें। और इसी के साथ एक्साइट नियो और ज़ेब्रोनिक्स का एक और कीबोर्ड है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगा, उसे भी एक बार जरूर चेक कर लें अगर आपको एक कीबोर्ड परचेज़ करना है तो। बात करूँ इसकी USB केबल की तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, इतनी जल्दी टूटने नहीं वाली। और इसकी जो USB है उसके ऊपर कंपनी का लोगो लगा हुआ है। एक बात और बता दूं कि इस कीबोर्ड में जो रुपी की होती है वो रुपी की भी दी हुई है इसमें, जो आपको न्यूमेरिकल की में नंबर 4 पर देखने को मिलती है। तो अभी आपको इसकी एक क्लोज लुक दिखा देता हूँ। So this was the short review of AMCAD USB keyboard. Must check the link in description and like share the video.